मतलब आपकी ये सबसे पहली फिल्म है, तो एज अ प्रोड्यूसर ये थॉट कैसे आया? पता नहीं ये लोग हंस क्यों रहे, मैं कोई और थॉट की नहीं, किसी शौक था प्रोड्यूसर बनने का जी, इच्छा थी आपकी, एक रास्ता मिल गया, एक रास्ता मिल गया, क्या बात है, दो दोस्त मिले और एक रास्ता बना और एक जो सक्सेसफुल फिल्म है वो द सुपर हिट फिल्म रेडी हो गई। तो इसी के साथ चलिए आपके मित्र को बुलाते हैं अभी, द डायरेक्टर जिनसे ये थॉट आया और थॉट को कंक्लूड किया, अग्निदेव चटर्जी, अ वेरी वेल नोन डायरेक्टर इन हिंदी। गुड इवनिंग। वेरी गुड इवनिंग। शी वाज टॉकिंग अर्लियर अबाउट कंपैटिबिलिटी एंड वी हैव ट्रेमेंडस कंपैटिबिलिटी, दैट इज व्हाई आई थिंक दिस फिल्म वाज मेड। क्या बात है सर, मतलब मैं सोच रही हूँ कंपैटिबिलिटी की वजह से ये फिल्म बनी। अच्छा अच्छा, तो फिल्म में भी कई सारी कंपैटिबिलिटी बताई गई है, दोस्त थे। शायद मुझे लगता है कि रिलीज तक दोस्त थे, रिलीज के बाद दोस्त रहे कि नहीं मालूम नहीं। नहीं नहीं, वो बता रहे, नहीं अभी भी है, एक दो और फिल्म बनानी और दोस्ताना कंटिन्यू करना है। अच्छा सर, तो यहाँ आ जाते हैं ताकि जो मीडिया है आप ही के लिए आई है, तो चलिए आपसे ये जानते हैं कि ये एक काफी डिफरेंट कॉन्सेप्ट है और कॉन्सेप्ट का जो कोर माध्यम है वो है कंपैटिबिलिटी। पर अगर मैं ऑन स्क्रीन सब कुछ देखूं तो काफी सारा सस्पेंस भी था कि शादी होती है कि नहीं और एंड तक ये चल रहा है, राइट? तो आपके मन में सबसे ज्यादा जो थी थॉट वो कंपैटिबिलिटी को लेकर ही क्यों था, जबकि फिल्म में बहुत सारी अलग अलग चीजें भी बताई है हमने। It's laced with some emotional scenes also. It's a mixture of comedy and emotion, and it's totally out of my comfort zone. मैं जिस type की films पहले बना चुका हूँ, उससे एकदम पूरा हटके है. और I've been very lucky to have such a superb cast in this film. All brilliant actors, Sharman, Pooja, Pujashri, Akash, all very good actors, and that has made my journey into this film very easy. Very fortunate to make this film. Thank you, Ajay ji, that we made this film. I've enjoyed this film, making this film. I hope the audience watches and enjoys it. Yes, we did enjoy the trailer. So moving on, जैसे कहते हैं कि एक विचार आया कि producer बने, thought already था, पर उसे कलम पे जिसने लिखा है। अच्छा एक रिक्वेस्ट मैं कर ही देती हूँ क्योंकि माइक मेरे हाथ में है, प्लीज कृपया करके जितने लोग यहाँ आए हैं, इन चोपड़ा फेमिना मिस इंडिया and she has worked in films as well. Lisa? Okay. No, you want to give another introduction, Sharma, you can. Yes. Okay. Achha. Ha, so Pooja, how was your experience about being a lead and being a lead along with Art Bablu? Well, I think the whole film on the whole was a roller coaster ride. Right from the time I heard the narration for the first time from Saurabh, I loved the script. I was instantly sold. When I got to know that Agnida is on board and he's the director, I could not have asked for anything better because we all know his body of work and his experience. And then, of course, I got to know that Sharman is the lead in the film. And honestly, I've told him this a gazillion times and I've been seeing him from the times of Style and he hasn't aged a bit on screen. You guys agree with me, right? Yeah. See? And he always feels shy and he gets embarrassed, but we've had a lot of fun. We've had a lot of fun. While making the film, we've laughed together, cried together, we've literally celebrated winters in Lucknow to the summers in Bombay, and it was a great experience. I hope you guys like it and enjoy it as much as we have liked it and loved making the film. Sure, we will. So you look as young as he on screen, we did see. Yes, do you all agree? Yeah. जितने लोग ने पहले agree कहा, अभी भी कह दीजिए ना. Thank you, I am. Thank you. Yes, we agree. So now, let me tell you somebody who's not present here, but to acknowledge Tejashri Pradhan, the theatre actor and Marathi actress. So she has performed theatre along with Sharman Joshi, right? Yes, okay. Great, so it's a time for us to invite. Yes, the man who's present here, young, handsome, bachelor. Yes, let's call Bablu. Bablu Bachelor was present here, everybody, Sharman Joshi. So Sharman, now this is something I would want to know. This is something which was very different, right? And what was your experience when it comes to working with them,
because the team, a lot of them are doing it for the first time. So how was your experience with probably individually everybody? Good evening. Thank you so much for coming here. And yeah, Bubble Bachelor up for release very soon. Hope you'll enjoy the trailer. In the coming days, we'll be on a promotional tour and we've had a good time working on this film. Hopefully, you'll enjoy the film. Agni, Pooja, Tejashri, Ajayji, Saurav, of course, debuting with this film, wonderful writer. Hopefully, it'll all fall into place and yeah, looking forward to the release and your responses to it. मैं सवाल फिर से करती हूँ, आपका कैसे रहा एक्सपीरियंस इंडिविजुअली सारे जो मेंबर्स हैं उनके साथ, सारी टीम के साथ इनफैक्ट, और काफी लोग का यहाँ पर पहली बार अनुभव था और सारी टीम जो आपके साथ आई है वो भी पहली बार आई है, तो कैसा रहा अनुभव? हाउ वाज एक्सपीरियंस? बहुत अच्छा रहा. अग्नि के साथ मतलब काम करके हिज वे ऑफ वर्किंग वाज वेरी यूनिक. And it was a great learning experience. And Pooja, just looking at her was good enough. She was the inspiration on the set. Gorgeous lady that she is. Ajayji is a wonderful man. Very keen, enthusiastic film goer, and then a very close friend of Agni, and that's how this film came together. And Saurabh, got to learn a lot from him. वो nervous हो गए थे, I think. वो बता रहे थे कि वो सबसे उन्होंने सीखा, हम सब ने सौरभ से सीखा है और बहुत अच्छा रहा. अब मैं चाहूंगा कि आप ज्यादा सवाल ना पूछे, आगे बढ़े, फोटोज ले, आप कास्ट एंड टीम को बुलाए हमारे यहाँ. शुक्रिया, थैंक यू. तो अभी बारी है छोटू की, जो हमारे कैरेक्टर है उन्हें बुलाते हैं. आकाश दाबड़ी आ रही है. धबाड़े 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 तो जी आपके नाम से ही शुरुआत करते हैं. हमने हमारा लिंगदान कर ही दे, फिर मिलके बनाएंगे रंडुआ गैंग. इसे भी जानने के लिए कि बनती है कि नहीं गैंग, प्लीज देखिए, प्लीज देखिए 20th March बबलू बैचलर. तो चलिए अभी बैक टू बैक सारी कास्ट को मैं बुलाती हूँ. लीना प्रभा, सर आप लोग का एक्सपीरियंस बबलू? बहुत ही अच्छा रहा. रोमांटिक रोमांटिक ड्रामा कॉमेडी है. क्वाइट एन इंटरेस्टिंग स्क्रिप्ट आई थिंक. एंड पूजा तेजश्री अग्नि के साथ साथ मुझे बहुत अच्छा लगा और उम्मीद करते कि जब पिक्चर रिलीज होगी आप सबको पसंद आएगी. मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था. इनफैक्ट आई वांटेड टू डू अ रोम कॉम, मैं एक्शन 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 काफ़ी कर लिए थे. सो द आइसिंग ऑन द केक वाज ऑफ कोर्स द स्क्रिप्ट, देन शर्मन द डायरेक्टर. तो ट्रेलर बहुत ही अच्छा, सबको बहुत अच्छा लग रहा है. सो आई होप एवरीबडी लव्स द फिल्म टू. फिल्म की दुनिया में तो आप, फिल्म की अगर हम बात करें तो आप उसमें बैचलर हैं, रियल लाइफ में अब आप बैचलर नहीं हैं, तो इस बात का ऐसा दुख होता है शर्मन? बहुत दुख होता है, रोज रात को घर जाके मैं रोता हूँ तकरीबन एक आध घंटे. आई एम हैप्पी, आई एम ब्लेस्ड, गॉड हैज बीन काइंड, थ्री वंडरफुल किड्स. तो क्या कितना एंजॉय करती है ये? बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा. माय गॉड, सर मैं आपसे जानना चाहूँगा कि बड़े डायरेक्टर के साथ काम किया आपने, रोहित शेट्टी हो गए या राजकुमार हिरानी हो गए, बड़ी फिल्में इसमें काम किया है, बहुत फ्लेक्सिबल है एक्टर के तौर पर, जो भी आप एडजस्ट कर जाते हैं प्रोड्यूसर डायरेक्टर से कैसे जाते हैं? एडजस्ट कर जाता हूँ, सॉरी. मतलब यू आर वेरी फ्लेक्सिबल, क्योंकि जी जी लोग चूज़ी होते हैं कि नहीं मुझे इसके साथ ही काम करना है. या नो इट्स फन, आई लाइक वर्किंग विथ न्यू पीपल, एनीवन हु हैज सम इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग आइडिया, उनके साथ काम करने में अच्छा लगता है. अच्छा, 20th को फिल्म रिलीज हो रही है एंड 14th को वैलेंटाइन डे है, आज जो है रोज डे है, हमारे पोस्टर में भी ऐसे रोजेस लगे हुए हैं, तो बताइए कि कितना सेलिब्रेट किया आज के दिन रोज डे एंड ऐसे कुछ आपकी तरफ से स्पेसिफिक प्लानिंग रोज डे? रोज़ तो आप सेलिब्रेट करूँगा, आपने बताया तो मैं गुच्छा लेके जाता हूँ अपनी वाइफ के लिए, परफेक्ट हो जाएगा, शी बी
shocked that it's a different thing because मैं ऐसी हरकतें कभी करता नहीं हूँ तो maybe I should reconsider देखता हूँ I'm confused आप बताइए कि कैसे celebrate किया rose day ऐसी specific planning होती है नहीं नहीं मेरी तो नहीं होती नहीं specific planning नहीं होती so कितना बेसब्री से इंतजार है 24 मार्च जी बहुत ज़्यादा looking forward to it peace march is not too far away and hopefully Yeah, I'm quite excited too. After a while, I found a script that I really was excited about. And I'm really excited and looking forward to 20th of March. Shilpa, you know, you're coming to Chopra, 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 you're coming to Chopra. I'm sure it'll be a fantastic film. I'm looking forward to watching it soon. And, well, I owe a lot in my career to Udhu Vinod Chopra Saab. And, I'm sure it's going to be a great film. ये जब ये स्क्रिप्ट हमने सुना तो बहुत अच्छा लगा इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग एंड वेरी इंट्रीगिंग और जैसे आखिर तक एकदम लास्ट सीन तक ट्विस्ट एंड टर्न्स है कि क्या होने वाला है क्या होने वाला है तो हमको जब जब राइटर ने पढ़ा था स्क्रिप्ट मुझे बहुत पसंद आया और हम अपने जो मित्र है प्रोड्यूसर उनको बोला कि हम यही फिल्म बनाएंगे हालांकि ये फिल्म जो जिस तरह का फिल्म मैं बना रहा हूँ इससे पहले मैंने 11 फिल्म बनाए वो एकदम हटके दूसरे टाइप के मेरे जॉनर के फिल्म्स हैं सीरियस फिल्म रिलेशनशिप फिल्म्स बट ये मेरे जो कंफर्ट जोन है उससे बाहर निकल के मैंने ये फिल्म बनाया हम लोग को बनाने में तो बहुत मज़ा आया तो उम्मीद है कि दर्शकों को भी मज़ा आएगा देखने में सर ये कास्टिंग जो हुआ है शर्मन इज़ अ ब्रिलियंट एक्टर और इस फिल्म में वो जो बबलू के जो किरदार है वो एकदम एकदम उसके साथ मिल चुका है फिल्म देखकर आपको नहीं लगेगा कि शर्मन है बट बबलू इस फिल्म में वो बन चुका है मनोज जोशी इज़ अ वेरी स्पॉन्टेनियस एक्टर वेरी गुड एक्टर और वो तो जैसा उनका जो फेसेस वो बनाते हैं या जिस तरह का वो एक्टिंग करते हैं उससे कहीं बेहतर वो एक्टर है और सीरियस फिल्म से बहुत अच्छे वो कैरेक्टर निभाते हैं इस फिल्म में उनका कॉमेडी रोल है और बहुत अच्छे एक्टिंग थे ये मुझे लगता है कि ये आज तक पूजा चोपड़ा जितने भी रोल्स किए परफॉर्मेंस किए हैं ये उसके सबसे एक्टिंग बेस्ड परफॉर्मेंस है और मुझे लगता है कि ये उसका सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है जो जब दर्शक फिल्म देख के बाहर आएंगे तो उनका परफॉर्मेंस उनको उनके साथ रह जाएगा हाँ म्यूज़िक बहुत स्ट्रॉन्ग है इसका जीत गांगुली ने म्यूज़िक डायरेक्टर है और अरिजीत के दो गाना है पापुन का गाना है बापी लहरी श्रेया घोषाल का एक डुएट है देव नेगी का गाना है तो बहुत सारे गाना है 7 गाना है इसमें और गाना सही में बहुत अच्छा गाना बन चुका है बहुत बहुत इन्जॉय किया और तब मैं और ज़्यादा फ़नी थी क्योंकि मैं काफ़ी मोटी थी और मैंने देखा कि जब मैं ज़्यादा मोटी थी मैं ज़्यादा फ़नी थी और पतले होने पे थोड़ा सा स्टार्ट हो गई बट वी रियली रियली हैड लॉट ऑफ फन शर्मन बहुत वंडरफुल एक्टर है बहुत वंडरफुल ह्यूमन बींग है अजय जी इज़ अ वंडरफुल पर्सन द डायरेक्टर इज़ एब्सोल्युटली फैबुलस सो हमें लगा ही नहीं कि हमने फिल्म की खेलते खेलते फिल्म बन गई हमारी और हमने बहुत बहुत इन्जॉय किया एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू इट आई थिंक बिकॉज अभी हाल ही में मेरे को एक्टर उन्होंने सुसाइड किया अभी मुझे परसों पता चला कि एक देयर वाज अ गर्ल वर्किंग फॉर मी का शी कमिटेड सुसाइड सो एवरी नाउ एंड देन एक और आपको पता है वन मॉडल कमिटेड सुसाइड सो आई थिंक हमारी लाइफ में नॉट ओनली एक्टर्स की लाइफ में आई थिंक सबकी लाइफ में इतना स्ट्रेस है बच्चे हैं तो पढ़ाई को लेकर या मोटे पतले गोरे और इंस्टा फॉलोअर्स के लेके बेचारे डिप्रेस हो जाते हैं और बड़े हैं तो उनको अपनी पारिवारिक टेंशंस हैं उससे बड़े हैं तो उनको बुढ़ापे की टेंशन है तो आई थिंक देयर आर सो मेनी टेंशंस वी नीड लाइटर फिल्म्स एंड वी नीड पॉजिटिव फिल्म्स ज़्यादा क्राइम और ज़्यादा डिप्रेसिव चीज़ें आई थिंक वो और ज़्यादा मिसगाइड करती हैं लोगों को तो आई थिंक कॉमेडीज बड़ी मैं प्रोड्यूसर के तौर पे अभी मेरी फिल्म फिर की रिलीज होने वाली है अप्रैल में हो रही है नेक्स्ट मंथ आप लोग सब इनवाइटेड है उसके ट्रेलर लॉन्च पे नील नितिन मुकेश करण सिंह ग्रोवर जैकी श्रॉफ के मेनन दैट्स अ थ्रिलर और उसके अलावा मैंने अभी प्राइम फ्लिक्स के लिए प्रोड्यूस किया है वेब सीरीज़ जो कि बहुत जल्दी आप लोग देखेंगे और एक और वेब सीरीज़ मैं उनके लिए प्रोड्यूस कर रही हूँ जो कि बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और काफ़ी मज़ेदार होने वाला है के बारे में क्या कहना चाहेंगे कितनी खुशी मिल रही है बहुत बहुत
आज बहुत खुशी मिल रही है ट्रेलर लॉन्च, ये एक मेरा सपना था जो पूरा हुआ, मेरे को बहुत शुरू से विश थी कि मैं मूवी बनाऊं और मेरे को बहुत खुशी हो रही है। और कलाकार आपकी फिल्म का हिस्सा है, मेरे लिए सौभाग्य की बात है, मेरे लिए प्राउड है कि शरवण जोशी मेरे को फर्स्ट मूवी में और मेरे को मिले, मेरे नए प्रोड्यूसर से काम किया और वो बहुत अच्छे एक्टर हैं और उन्होंने मेरे को बहुत हेल्प। तो निर्माता के पर पहली फिल्म में कुछ अपने बारे में जानना चाहूँगा कि क्या आपका बैकग्राउंड है। मेरा बैकग्राउंड यह है कि जैसे मैं बिल्डर हूँ, प्लस हल्दीराम्स के शोरूम से पटना में, प्लस मेरे होंडा के शोरूम से मैं बिजनेस मैन हूँ। बस तो क्या करना चाहेंगे, कितना उम्मीद कर रहे हैं, कितना कॉन्फिडेंस फील कर रहे हैं कामयाबी के लिए? मैं तो कर रहा हूँ उम्मीद, बाकी ऊपर वाले की मर्जी।